एवरीवन। मेरा नाम डॉक्टर सुप्रिया अग्रवाल है। मैं होम्योपैथिक डॉक्टर हूँ एंड मेरा एमडी रनिंग है। तो ठंडियाँ शुरू हो गई हैं, तो इसकी सबसे कॉमन प्रॉब्लम है कोल्ड, कफ, खांसी, जुकाम, सर्दी, बुखार। तो यहाँ पे आज मैं सभी को टॉप होम्योपैथिक रेमेडीज़ बताने वाली हूँ, टॉप 5। तो आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। तो सबसे पहली होम्योपैथिक मेडिसिन है एकोनाइट नेपलेस, सबसे फेमस होम्योपैथिक रेमेडी, जो कि आप ठंडी हवा में सुबह या शाम को आप वॉक करते हैं या कहीं से आ रहे हैं तो आपको ठंडी हवा लग गई, तो फिर आपको सर्दी खांसी हो गई, जुकाम हो गया, तो उस कंडीशन में आपको एकोनाइट नेपलेस 30 पोटेंसी में लेनी है 4 टाइम्स इन अ डे, मॉर्निंग, नून, इवनिंग एंड नाइट, सुबह, दोपहर, शाम, रात। 4 बार लेनी है दिन में। 2 ड्रॉप पानी में डाल के, चाय वाले कप जिससे आप चाय पीते हैं उसमें 1/4 मतलब कि आधे से भी कम पानी, गुनगुना पानी लेके, ल्यूकवार्म वाटर, उसमें आपको 2 ड्रॉप पानी, 2 ड्रॉप मेडिसिन की डाल के उसको पीना है 4 बार दिन में। और ऐसा आपको 6 से 7 दिन करना है कंटिन्यू। तो ये उस खांसी के लिए जो सडन ऑनसेट में होती है और बिल्कुल सडन ऑनसेट है जिसका, और इमरजेंसी और बहुत वायलेंट होता है ये और एक्यूट होता है, तो उस कंडीशन में हमें एकोनाइट नेपलेस 30 पोटेंसी में लेनी है। और 10 साल से छोटे बच्चे हैं तो उनको 1 चम्मच पानी में 1 ड्रॉप लेनी है। और 10 साल से बड़े लोगों को हमें एक चाय के कप लेके उसमें आधे से भी कम पानी लेके उसमें 2 ड्रॉप डाल के दिन में 4 बार लेनी है। तो अब सेकंड फेमस और टॉप मेडिसिन है होम्योपैथी की फेरमफॉस। तो फेरमफॉस 6S पोटेंसी में लेनी है आपको। इस खांसी में आपको बहुत स्नीजिंग होगी और ये खांसी का सेकंड स्टेज होगा। इसमें हेडेक होगा, आपको फीवर काफ़ी ज़्यादा होगा, काफ़ी ज़्यादा तेज़ आपको फीवर हो रहा होगा और आपको बॉडी में पेन हो रहा होगा। तो ऐसे कंडीशन में आपको फेरमफॉस 6X में लेनी है और दिन में 4 बार लेनी है, सुबह, दोपहर, शाम और रात। तो ये आपको 4 टैबलेट लेनी है 4 बार, और ये आपको 5 से 6 दिन कंटिन्यू लेनी है। उसके बाद आपको डिसकंटिन्यू करना है। 5 से 6 डेज़ में आपका ये बिल्कुल ठीक हो जाएगा। और होम्योपैथी की थर्ड मेडिसिन है सर्दी खांसी जुकाम के लिए। तो और अब तो बहुत फेमस हो चुकी है कोरोना के बाद से वो मेडिसिन, आर्सेनिक एल्बम 30 पोटेंसी। 30 पोटेंसी इसकी पावर है, इस पावर में लेना है इस मेडिसिन को। और इसको भी हमें सुबह, दोपहर, शाम, रात, तो एक दिन में 4 बार लेनी है। और इसको भी हमें एक चाय का कप लेना है, उसमें हमें आधे से भी कम पानी लेके और उसमें 2 ड्रॉप डाल के 4 बार लेनी है, 5 से 6 दिन कंटिन्यू। और इस खांसी जुकाम में आपको बहुत ज़्यादा जो है हेडेक होगा, बहुत ज़्यादा आपको ये छील देने वाला मतलब जुकाम होगा, जो आपको रनिंग नोज़ होगी वो पूरा स्किन को आपको छील देगी, बर्निंग देगा, बहुत आपको बहुत बर्न हो रहा होगा। इस तरह का आपको इसमें पैटर्न होगा, जो आपको बहुत घबराहट हो रही होगी, बहुत रेस्टलेसनेस हो रही होगी, बॉडी पेन हो रहा होगा बहुत ज़्यादा, और आपको ये प्रॉब्लम जो है वो रात में बढ़ जाएगी, एग्रावेट हो जाएगी। इसका एग्रावेशन टाइम है नाइट। तो ये सारी चीज़ आपको नाइट में अगर बढ़ जा रही हैं तो आपको फिर आर्सेनिक एल्बम 30 पोटेंसी में लेनी है। उसके बाद आपकी आती है 4th टॉप मेडिसिन है यूपिटोरियम। तो इसको भी आपको 30 पोटेंसी में ही लेना है। और इसमें आपको जो है बहुत हाई ग्रेड फीवर होगा, कॉफ होगा और ट्रैकिया में पेन होगा, पेनफुल आपका ट्रैकिया होगा, हॉर्सनेस होगी आपके वॉइस में,
और बहुत ज़्यादा आपके गले में आपको पेन हो रहा होगा, बहुत लंग्स में आप जकड़न हो रही होगी आपको। जब भी आप खांसेंगे तो आप बिल्कुल चेस्ट पे हाथ रख के खांसी, जो भी जिस भी पर्सन को खांसी होगी वो चेस्ट पे हाथ होल्ड करके चेस्ट को, उसके बाद वो उसको खांसी को करेगा, इस तरह से खांसेगा। तो उस केस में हमें यूपिटोरियम 30 पोटेंसी में देनी है दिन में 4 बार, और ये हमें 5 से 7 दिन तक देनी है। उसके बाद आपका ये चीज़ ठीक हो जाएगी प्रॉब्लम। और लास्ट मेडिसिन है एंटिम टार्ट। तो ये आपको देना है जब आपको खांसी आ रही है और आपके चेस्ट में स्प्यूटम कलेक्ट हो गया है। स्प्यूटम, आपकी खांसी में स्प्यूटम आ रहा है जिसको हम बोलते हैं बलगम। बलगम आ रहा है गाढ़ा चिपचिपा पीला सा खांसने पे। तो ये इस खांसी की पहचान है। इस तरह की अगर आपको खांसी आ रही है और आपको इसमें टैकिपनी, आपको ब्रीथलेसनेस हो रही है, आपको सांस लेने में भी दिक्कत हो रही है, तो ऐसा प्रॉब्लम हो रही है, तो उस केस में आपको एंटिम टार्ट लेना है 30 पोटेंसी में, दिन में 4 बार लेना है, सुबह, दोपहर, शाम, रात को। और चाय के कप जो होता है उसका आधे से भी कम पानी लेके उसमें 2 ड्रॉप ये दवाई को डाल के उसके बाद आपको दिन में 4 बार लेना है। और ऐसा आपको 5 से 7 दिन करना है, फिर आपकी खांसी ठीक हो जाएगी। तो ये थी होम्योपैथी की टॉप 5 मेडिसिन सर्दी, खांसी, जुकाम, बदन दर्द के लिए। तो किस टाइप की खांसी, सर्दी, जुकाम में आपको कौन सी इन 5 में से मेडिसिन लेनी है, ये आपका अलग अलग पैटर्न खांसी का होगा, उस हिसाब से आपको ये लेनी है। तो बस आज की इस वीडियो में बस इतना ही। धन्यवाद।